Okay, good afternoon everybody. Good afternoon. Okay, just to give a brief about myself, my name is Rashmi Tamboli and I am an NLP wellness coach and an inspirational speaker. Okay, and I also conduct workshops and seminars, and thank you for all the viewers and thank you to all of you to be here. Okay, it is always a very much good and nice feeling to be here because it is always a two-way interaction. Yeah, and thank you very much Help Talk for giving this opportunity once again. So let us start with my topic today. So as you know, my topic for the day is boost your beliefs for better being. Yeah, so boost your beliefs. So what are beliefs? So let us just have a look at what beliefs mean, what I do mean by that. Yeah, so when I say belief, okay, so actually where it comes from is, first you have to believe. Yeah, and then before that is a factor of trust. Yeah, so where it all starts is a factor of trust. So if you start trusting something, automatically it comes into your actions, those actions form belief. You start to believe that person, or you start to believe that situation, or whatever it is, XYZ, and that automatically forms your patterns and it goes into your subconscious to form your belief. Yeah, so this is how the actual cycle works for when we say about beliefs. Yeah, do you agree with me? Yeah, so but what happens into this factor? We'll just have a look at this important factor, which is really very much important for everybody, you know. So trust. So there are four kind of patterns which when we live, we take into consideration. Okay, four important patterns or four important things which we need to have into it, as it is health set. Okay, which Mr. Robin Sharma also said, there are four types of what we call departments, you can say, where our life actually resides. One is health set, next is your wealth, okay, wealth set, your mindset, and last is your soul set. Yes, so these all four things actually forms our pattern. So now let us just understand how our trust, or how what we as a human being, what we believe, or how we actually deal with each and every set of our life. Okay, so first part is health set. So what are our assumptions, or what in NLP what we call is that metaphors. Okay, so what you assume when it comes to health set, apne andar ek mindset bana rehta hai health ke bare mein. For example, I'll just tell you कि बच्चों को हम लोग हमेशा बताते हैं आइसक्रीम ज़्यादा खाने से सर्दी हो जाएगी. या दिस इज़ अवर माइंडसेट विच वी ऑलवेज से अबाउट हेल्थ. दिस इज जस्ट एन एग्जांपल. सो व्हाट ऑल थिंग्स यू रिमाइंड ऑफ योर सेल्फ, जब भी हेल्थ के बारे में बात आती है तो क्या ऐसे माइंड में आपके क्या निकलता है हेल्थ के बारे में, विच इज़ फिल इन योर माइंड और विच इज़ ऑलरेडी देयर इन साइड यू. सो व्हाट डू यू थिंक सर व्हेन इट कम्स टू हेल्थ? Yeah, One needs to be careful with what he eats, what he drinks. Okay. One needs to be careful with the type of relaxation, the extent of relaxation. Absolutely. And one has to be careful type of exercise, the extent of exercise. Okay. So basically, at least these three, four things comes into your mind. No, okay. Thank you. What about you, sir? जब भी आप हेल्थ के बारे में बोलते हो, सो व्हाट डू यू थिंक, व्हाट कम्स टू योर माइंड? एनीथिंग, इट कैन बी एनीथिंग. या दैट, या यस प्लीज. कुछ अच्छा खाना. ओके, सो इफ यू हैव गुड फूड यू विल फील फिट. ओके सर आप? टेक केयर सो दैट वी शुड नॉट फॉल इल. ओके, टेक केयर सो दैट यू डोंट फॉल इल. ओके सर, सो व्हाट अबाउट यू, एनीथिंग अबाउट हेल्थ? You are actually into very good health. Health is all about matter of energy. It's like you are always tuned in, flowing, and just like it, what I can express on the world. इन सबको एक महसूस होना चाहिए बस जिंदगी में मजा आ रहा fullest way में. Okay. उसकी maximum extremely life आप जी रहे हो, that is only. Okay.
ओके सो दिस इज ऑल व्हेन इट कम्स टू हेल्थ, ये आपके दिमाग में आता है. ओके बट व्हाट हैपेंस एक्चुअली, जैसे हम लोग बोलते हैं कि एक ये खाने के बाद ये हो जाएगा, ओके या फिर आइसक्रीम खाने के बाद तुम बीमार पड़ जाओगे या बारिश में भीगने के बाद बीमार हो जाओगे. सो आर दिस रियली रियल फैक्ट्स और आर दिस जस्ट अवर प्रिजम्पशंस और विच आर विच वी हैव अज्यूम्ड द थिंग्स और विच हैव पास थ्रू द जनरेशन, व्हाट वी कॉल इट इज ऑलरेडी फीड इन टू अवर प्रोग्राम्स, ये अपने प्रोग्रामिंग में फिल हो गया है, इजंट इट? लाइक फॉर एग्जांपल, अगर मैं अगर गर्मी के मौसम में या फिर शादी में भी अगर दोस्तों के यारों के साथ हम लोगों ने चार पांच आइसक्रीम भी खा लिए तो वो टाइम पे हमें कुछ नहीं लगेगा. एंड टू बी फ्रैंक, अगर आप माइंड को वो एक्टिवेट भी नहीं करते हो कि मैंने चार पांच आइसक्रीम खाए, यू विल नॉट फील एनीथिंग, आपको कुछ भी नहीं होगा, आपको ना इवन सर्दी होगी ना आपको फील होगा. बट एट द सेम टाइम इफ आई से कि मेरे बाप रे आज मैंने पांच आइसक्रीम खा लिए, सो इफ आई गिव दैट इंस्टिंक्ट टू माई माइंड कि मैंने आज पांच आइसक्रीम खाए, ऑटोमेटिकली वो माइंड क्या करेगा, जो हमारे अजम्पशन जो हमारा प्रोग्राम्स है हेल्थ के बारे में वो निकालेगा और अपने को सर्दी हो जाएगी. ओके सो आर यू गेटिंग व्हाट आई वांट टू टेल यू, व्हाट आई वांट टू रिलेट? ऑटोमेटिकली एवरीथिंग इज व्हाट वी से, दिस इज कॉल्ड एज मेटाफर्स, मतलब ये सच्चाई नहीं होती है हमेशा, जरूरी नहीं कि ऐसा ही होगा. कोई कोई लोग हम लोग देखते हैं कि सम पीपल आर वेरी मच फिट एंड फाइन, लाइक फॉर एग्जाम्पल अमिताभ बच्चन, फॉर एग्जाम्पल ही इज अ सैल्यूट, ही इज अ वेरी टॉप मोस्ट एग्जाम्पल विच आई एम टेकिंग, बट आई लाइक टू टेक हिज एग्जाम्पल बिकॉज ऑब्वियसली ही हैज डन समथिंग लाइक दैट, इजंट इट? तो जब भी हम लोग उनकी बात करते हैं एट सेम एज द पीपल हु आर ऑफ हिज एज व्हाट दे से, अरे मेरी कमर में दर्द है, मेरे पैर में दर्द है, इजंट इट? एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. सो उसके बारे में एज यू करेक्टली सेड, तो उसकी प्रोग्रामिंग जो है हेल्थ के बारे में या किसी भी बारे में जो हम लोग जो पढ़ रहे हैं, तो दैट इज वेरी मच स्ट्रॉन्ग. ओके दैट इज वेरी मच इम्बाइब्ड, दैट इज वेरी मच देयर एंड ही एब्सोल्युटली नोज व्हाट इट मेक्स टू व्हाट इट मैटर्स टू बी इन दैट वे. तो वो हमें हमेशा याद रखना है कि जो हमारे हेल्थ के बारे में अजम्पशंस भी है, फॉर एग्जाम्पल कि मैं अगर ये एज के बाद मैं ये एज में जाऊंगा तो मुझे कैटरैक्ट मोती बिंदु जो हम लोग बोलते हैं ये होना ही है. ओके दिस इज नॉट ऑलवेज द थिंग, किसी किसी को पहले भी होता है, किसी किसी को बाद में होता है, इजंट इट? सो इट इज नॉट ऑलवेज दैट बिलीफ व्हाट वी हैव अबाउट दैट डिसीज और द बिलीफ व्हाट वी हैव एंड अबाउट एनी दैट सिचुएशन दैट मेक्स अस वेरी मच फॉल टू टेक दैट एक्शन अकॉर्डिंगली. सो फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बोलेंगे कि मैं 70 ईयर्स का हो गया, अभी मेरे से कुछ ज्यादा नहीं होने वाला, सो अगर हम लोग वो स्टेटमेंट अपने माइंड को पास ऑन करेंगे तो ही वैसा होगा, अदरवाइज यू विल फाइंड एवरीबडी एट दैट ऑल्सो देर आर पीपल हु आर वेरी फिट एंड फाइन. ओके इट इज नॉट वॉट इलनेस इज डूइंग टू यू, इट इज अबाउट योर बिलीफ, इट इज अबाउट योर ट्रस्ट फैक्टर, वॉट यू आर शोइंग टूवर्ड्स दैट सिचुएशन और टूवर्ड्स दैट वेरी मोमेंट एट फॉर दैट पर्टिकुलर डिसीज और फॉर दैट पर्टिकुलर हेल्थ, वो आपके लिए बहुत मैटर करता है. ओके सो सेम वे गोइंग अहेड नाउ टेकिंग इन टू कंसिडरेशन ट्रस्ट फैक्टर, हम लोग बचपन में ही बहुत सारे बार हम लोगों ने सुना रहता है. फॉर एग्जाम्पल मैंने मेरे बचपन में सुना था कि ज़्यादा लोगों को बिलीव मत करो, सभी लोग अच्छे नहीं होते हैं. ओके सो दिस इज दैट वॉट इज हैपनिंग इज हम लोग के 0 to 7 ईयर्स में हमारे सबकॉन्शियस माइंड में सब कुछ बातें चले जाती है, ये ट्रस्ट के बारे में हो, इंसानों के बारे में हो, किसी के भी बारे में हो. ओके सो यही अजम्पशंस लेके ये प्रोग्रामिंग लेते हम बड़े होते हैं and automatically it shows into your actions. Okay, so your beliefs are how we express our belief is only through actions. तो हमारी जो belief होने वाली है, हम लोग वो moment पे जब भी वो situation हमारे सामने आएगा, we are going to take the same action. Like for example, अगर मेरी programming वैसे है, so would I trust anybody? मैं किसी को trust करने से पहले क्या करूँगी? 10 बार सोचूंगी, 10 ये बराबर है कि नहीं, ये इंसान, हाँ इससे इंक्वायरी करती हूँ, उससे इंक्वायरी करती हूँ, चार पांच बार उससे ये करती हूँ. सो आई विल नॉट बिलीव माई इनर सेल्फ, मैं अपने आप को इनर सेल्फ में या वो इंसान के बारे में भी बिलीव नहीं करूँगी. मैं चार जगह ढूंढूंगी, चार जगह बोलूंगी, पूछूंगी, उसके बाद वी स्टार्ट ट्रस्टिंग, इजंट इट? सो दिस इज व्हाट हैपेंस. तो अपने अंदर जो एक ट्रस्ट फैक्टर होता है, बट उससे क्या होगा, व्हाट विल बी द ड्रॉबैक, कि मेरी जो रिलेशनशिप है वो जल्दी नहीं बनेगी, इजंट इट? I will delay my relationship, या जो भी relationship भी बनती है, अगर कोई इंसान के साथ मैं चार पांच बार मिलती हूँ फिर भी उसको trust नहीं करती हूँ, तो वो relationship कायम रहेगी क्या? या are you get? तो जब ये हम लोग की beliefs बन जाती है, ये और mostly ये belief बचपन में बन जाती है, like for example जैसे हमारी belief होती है कि I am not lovable, okay? या लोगों को जल्दी से trust मत करना, लोग बुरे होते हैं,
तो ये जब भी हमारी प्रोग्रामिंग बन जाएगी ऑब्वियसली आई विल नॉट बिलीव द पीपल अराउंड एंड ऑटोमेटिकली माय बिलीफ सिस्टम विल बी पुअर अबाउट एनी रिलेशनशिप. ओके, सो सेम हैपन्स विद माय हेल्थ सेट. तो मैं अगर बिलीव करती हूँ कि मेरे 65 साल होने के बाद मुझे ये डिजीज होने वाली है, डायबिटीज हो गया, तो ठीक है. कोई कोई लोग तो ऐसे बोलते भी है, हाँ अभी मैं 60 साल का हो गया, मुझे तो डायबिटीज होनी ही है. ओके, मुझे होना ही है, बीपी तो मुझे चालू होगा ही अभी. आर यू गेटिंग मी? सो हम लोग खुद ही अपने आप में एक ट्रस्ट डाल देते हैं और बिलीव डाल देते हैं कि मुझे तो होना ही है. सो ऑटोमेटिकली अपनी बॉडी वो सिम्टम्स दिखाएगी कि कोई ना कोई वजह से आपको बीपी होगा. ठीक है, आज नहीं हुआ, 15 दिन के बाद, लेकिन आपको वो सिम्टम्स जाने लगेंगे. सो वॉट वी हैव टू डू टू बिलीव, तो अपने बिलीव कितने इंपॉर्टेंट है, दिस इज द ओनली थिंग आई वॉन्ट टू जस्ट एंश्योर एंड टू मेक यू क्लियर. ओके, कि अपने बिलीव्स बहुत स्ट्रांग होते हैं, दे कम ऑलवेज, दे कम इन टू योर एक्शंस. ओके, सो जैसे मैंने बताया, सॉरी, या सो इट इज रिपीटेटिव एक्शन. ये जब भी हम लोग ट्रस्ट करेंगे और बिलीव करना चाहेंगे, उसके बाद हम लोग रिपीटेटिव एक्शंस लेंगे वो बिलीव के लिए. ओके, फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरा बिलीफ है कि आई एम पुअर, मेरे पास पैसे नहीं है, ठीक है, तो अगर कोई, ये मेरा ट्रस्ट है कि यार मेरे पास पैसे नहीं है, मैं आई एम अ पुअर पर्सन, सो वॉट हैपन्स, ये मेरा बिलीव स्टार्ट हो जाता है कि अरे मैं पुअर हूँ, तो मेरा ऑटोमेटिकली मेरे एक्शंस क्या रहेंगे, कोई अगर मुझे मांगने आता है पैसा तो मैं क्या बोलूँगी, अरे मेरे खुद के पास नहीं है, मैं क्या दूंगी तुझे. ओके, सो दिस इज वन एक्शन आई डिड. सेकेंड एक्शन, कोई अगर मेरे को पूछेगा अरे ये खरीद ले बहुत अच्छा है, और मुझे भी अच्छा भी लगा, बट वॉट एवर से, अरे यार मेरे पास खुद के पास पैसे नहीं है, मैं क्यों लूँ, ठीक है, ऑटोमेटिकली आई विल नॉट टेक इट. सो ये मेरा सेकेंड, तो ये मेरे एक्शंस हो रहे हैं. वॉट आई एम डूइंग इट, आई एम कन्वर्टिंग दिस बिलीफ ऑफ दैट आई एम अ पुअर पर्सन इन टू एक्शंस थ्रू वेरियस एक्शंस, एंड वो एक्शंस ऑटोमेटिकली मेरी बिलीफ बन जाती है. और फिर एक बार वो बिलीफ बन गई, सो नो वन कैन स्टॉप मी बाय बीइंग पुअर. ओके, सो एज वी थिंक अबाउट इट, सो दिस इज अबाउट वेल्थ सेट. सो जब भी मेरी वेल्थ सेट अगर अच्छी होगी, क्या ये अगर मेरी बिलीफ है तो विल इट इम्प्रूव? माई वेल्थ सेट विल ऑलवेज बी दैट आई एम अ पुअर पर्सन. ओके, सो दैट कम्स इन टू माई एक्शन एंड ऑटोमेटिकली इन टू माई बिलीफ. ये हमारा साइकिल चालू रहता है हर एक चीज में. So what we have to do is like, there are some assumptions or metaphors what we call as that people fool you. आप लोग आपको फंसाने ही वाले हैं. तो क्या होगा? You will automatically attract those kind of people, क्योंकि आपके trust में वही है. तो आप जिससे भी mostly मिलोगे वो आपको क्या करेंगे? They will start fooling you. एंड ऑटोमेटिकली आप बोल रहे, आपका फिर actions भी multiply होते जाएगा. अरे ये भी मेरे को फंसा रहा है, ये भी मुझे फंसा रहा है, ये भी मुझे फंसा रहा है. सो ऑटोमेटिकली यू स्टार्ट दैट बिलीविंग इट, कि ये मेरा बिलीव बन गया, एंड दैट ऑटोमेटिकली गोज इन टू योर बिलीफ दैट पीपल आर फूलिंग. या नेक्स्ट इज डोंट ट्रस्ट एनीबडी या ट्रस्टवर्दी. आई एम नॉट ट्रस्टवर्दी पर्सन. अगर एक दो बार मेरे से मिस्टेक हो गई तो पीपल बोल देते ना, अरे तुझ पर तो भरोसा नहीं करना चाहिए. तो अगर आप वो आपके ट्रस्ट में डालोगे या आपके माइंड में डालोगे, तो ये कितना, इट विल हैम्पर यू. ओके, इट विल हैम्पर योर सेल्फ एस्टीम, इट विल हैम्पर योर सेल्फ इमेज, व्हाट वी कॉल इन एनएलपी, दैट आई एम नॉट अ ट्रस्टवर्दी पर्सन. एंड एवरी टाइम देन ऑटोमेटिकली कोई अगर 5 बजे बुलाने वाला आएगा, आप तैयार भी होते हो उसके लिए, लेकिन कुछ ना कुछ आ जाता है कि आप नहीं पहुंच पाते हो, तो वापस वो पर्सन क्या बोलेगा? अरे वापस तूने लेट कर दिया, वापस तुझ पे भरोसा नहीं करना चाहिए था. ओके, सो दिस इज वॉट हैपन्स टू अवर health set, our wealth set, our mindset. Okay, so mind is obviously something which we really have to look into it. क्योंकि ये automatically अपने mind में जा रहा है, जो भी हम लोग programming कर रहे हैं, it is all going into our mind, into our subconscious, and automatically into our actions. So ये जो cycle चल रहा है, so this everything is forming your life, isn't it? So automatically, मतलब क्या हो रहा है कि indirectly जो आपके beliefs है वो हमेशा आपके action में आ रहे हैं, और ऑटोमेटिकली दीज एक्शन, स्मॉल एक्शंस इज फॉर्मिंग योर लाइफ. बराबर है कि नहीं? रोज हम लोग जो जी रहे हैं, मोमेंट जो जी रहे हैं, या दिन जो जी रहे हैं, जो डे जी रहे हैं, ईयर जी रहे हैं, सो ऑटोमेटिकली मेरा लाइफ का एक्शन बन गया. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट हाउ मच इम्पॉर्टेंट माई बिलीफ इज. जो मैं बिलीव करता हूँ, जिस चीज में मैं विश्वास रखता हूँ, वो कितना मेरे लिए महत्वपूर्ण है. या वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट, एंड ओनली आफ्टर अंडरस्टैंडिंग वी कैन टेक अ नेक्स्ट स्टेप टू प्रोग्राम इट.
बट जब भी हम लोग अपने बारे में देखेंगे कि मैं क्या कर रहा हूँ, व्हाट आर माय एक्शंस, तभी आप इस तक पहुँच पाओगे कि मेरे एक्शन को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, ठीक है, कि मैं बात करते टाइम पे कैसे बात कर रहा हूँ मेरे खुद के बारे में और इवन मेरे बच्चों के बारे में भी फॉर दैट मैटर. या सो यू हैव टू जस्ट कंसिडर दैट एज वेल. सो वॉट हैपन्स इज देर आर अदर बिलीव्स ऑल्सो दैट लाइफ इज अ मिस्ट्री. या तो अगर ये मेरा बिलीफ है कि लाइफ इज अ मिस्ट्री, तो ऑब्वियसली मुझे मेरे से कुछ छूटने वाला नहीं है, मैं हमेशा वो ट्रैक्ट में. एग्जैक्टली, ओके. एंड देर आर सम सॉन्ग्स ऑल्सो विच वी लाइक एंड विच वी ऑलवेज कीप ऑन सिंगिंग. एक्चुअली इट इज आई एम नॉट अगेंस्ट सॉन्ग्स, आई टू लाइक माई सॉन्ग्स, बट वॉट हैपन्स इज वो सॉन्ग भी अपना एक पैटर्न क्रिएट करता है. वर्ड्स ऑलवेज इम्पैक्ट अस, ओके. सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कोई हिंदी सॉन्ग है, जिंदगी का सफर कितना मुश्किल है, या जो भी है जिंदगी का सफर है, ये कैसा सफर, अगर ये टाइप के सॉन्ग हम हमेशा सुन रहे हैं, सो वॉट इज क्रिएटिंग इज कि ये लाइफ ऐसी ही है, वो अपना एक बिलीफ बन रहा है कहीं ना कहीं, ओके. सो यू हैव टू चूज योर, इवन बिफोर दैट मैटर अगर लाइफ का भी नया आपने कोई सॉन्ग सुना रहेगा कि लव यू जिंदगी, ये सॉन्ग आया है, सो वी हैव टू सी इन टू द पॉजिटिव एक्शन. ये अगर आपने मूवी देखी होगी वो, सो वॉट हैपन्स इन टू दैट मूवी इज सेम कि शाहरुख खान जो बताया वो एक कोच दिखाया है, एंड ही ऑलवेज कोचेज फॉर पॉजिटिवनेस, ओके. सो लव यू जिंदगी, तो अपने जिंदगी में जो भी फैक्टर्स चल रहे हैं बाजू में रख के जैसी भी है उसको प्यार करना सीखिए. सो दिस इज अ मैसेज वॉट द मूवी गिव्स टू ईच एंड एवरी पर्सन, ओके. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि हमारे सॉन्ग्स या हमारे डे टू डे रीडिंग, ओके, डे टू डे रीडिंग भी उसी हिसाब से होनी चाहिए जो अपने बिलीव्स अच्छे बनाए, ओके. दैट क्रिएट्स अ गुड बिलीफ इन आवर सेल्फ. देन नेक्स्ट इज एक सर्टन बिलीफ होता है कि सीइंग इज बिलीविंग. या डू यू एग्री? सो हमेशा ऐसा तो जरूरी नहीं है ना, बिकॉज जो मैंने, अगर मैंने देखा भी है कोई चीज़ को, इट इज़ नॉट नेसेसरी कि जो मैंने देखा है वही सच्चाई है. इज इट ट्रू? समटाइम्स वो सिचुएशन, पीछे की सिचुएशन मुझे पता नहीं होती है, तो मैं तो जो देखूंगा, अगर मैं ऐसे ही बोल लूंगा कि सीइंग इज बिलीविंग, मैंने उसको देखा है करते हुए, लेकिन उसके पीछे की सच्चाई हमने नहीं जानी है, ओके. आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई वांट टू से इज दैट बिलीव्स रियली फॉर्म एंड गिव यू द रिएक्शन, और जो हम आप जो रिएक्शन देते हो वो सिचुएशन में, वो एवरीथिंग इज डिपेंडिंग ऑन योर बिलीफ. क्या आप क्या अंदर बिलीव करते हो अपने बारे में, किसी और के बारे में, या अपने लाइफ के बारे में, और उसी पे आपकी जिंदगी या आपकी लाइफ के पैटर्न्स निर्भर करते हैं. या सो नाउ अंडरस्टैंडिंग द नेक्स्ट थिंग इज कि अगर मैंने जैसे बताया कि आपने, अगर मेरा बिलीफ है कि मेरे को रिश्ते में हिचकिचाहट होती है, आई डोंट ट्रस्ट पीपल, ऑब्वियसली मैं कोई भी एक लेवल पे, अगर मैं एक जॉब ऑफिस का जॉब कर रहा हूँ, तो मैं किसी पर्सन को ट्रस्ट नहीं कर पाऊंगा. तो उससे क्या होगा, मैं तो मेरा काम कर लूंगा, बट जब तक मैं ट्रस्ट नहीं करता, मैं किसी वो दूसरे पर्सन को डेलीगेट नहीं कर पाऊंगा, ओके, दूसरे पर्सन को दे नहीं पाऊंगा, बिकॉज आई डोंट ट्रस्ट हिम. तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, काम का बोझ मुझ पे आ जाएगा. आई विल ऑलवेज बी डूइंग द वर्क, क्योंकि आई थिंक कि मेरे से अच्छा तो कोई कर नहीं सकता. मैं आई डोंट ट्रस्ट दैट पीपल विल डू एबल टू हैंडल इट, या वो पर्सन कोई अच्छा कर पाएगा. दिस बिकम्स, ये आपने पिक्चर किसी शादी में या किसी में भी देखा होगा कि कोई एक पर्सन होता है जो हमेशा भागम दौड़ी करता रहता है, क्योंकि उसको लगता है कि कोई और मेरे से अच्छा कर ही नहीं पाएगा. या सो ही डजंट लाइक टू डेलीगेट इट. और जब भी डेलीगेशन होता है, जब भी एक ट्रस्ट फैक्टर आप क्रिएट करोगे, तभी ऑटोमेटिकली डेलीगेशन हो जाएगा. आप बोल दोगे उसको कि ये करना है और तुझे ही करना है. सो देन ऑटोमेटिकली यू बिकम रिलीव्ड, आपका प्रेशर थोड़ा कम हो जाएगा. एंड ट्रस्ट 100%, ओके. डोंट ट्रस्ट कि नहीं ये शायद कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, तो वो आपका एंग्जाइटी रिड्यूस नहीं करेगा. तो अगर आप ऐसे टाइप के पर्सन बन जाओगे कि जिसको ट्रस्ट नहीं करता कोई पर्सन, तो व्हाट यू विल एंड अप इज विथ बीपी, एंग्जाइटी, स्ट्रेस लेवल विल बी हाई, क्योंकि आप पे ही ज़्यादा बोर्डम होने वाला है, आप पे ही ज़्यादा बर्डन आने वाला है कि नहीं मुझे ही सब संभालना है. या सो एवरीथिंग दिस विल बी अ पार्ट ऑफ दैट. सो दीज आर द निगेटिव्स विच यू विल हैव बिकॉज ऑफ योर बिलीफ ऑफ ट्रस्ट फैक्टर, ओके. सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ इट. नेक्स्ट अगर हम लोग बोले कि जैसे मैंने बताया कि ये बिलीव्स कितना कितना हद तक इम्पैक्ट करेंगे हमको, जैसे इमोशंस पैटर्न में भी इम्पैक्ट करेगी. जैसे मैंने बताया एंग्जाइटी, आप हमेशा डिप्रेशन में चले जाओगे अगर आपको ज़्यादा काम आ गया, या ज़्यादा आपको किसी ने आपको टोक दिया कि अरे आप तुम बराबर काम नहीं करते हो, तो बिकॉज ऑफ ट्रस्ट फैक्टर यू विल नॉट एबल टू ट्रस्ट हिम, उसको तो काम देने से रहे, तो आपको एक डिप्रेशन आ जाएगा कि मेरे अलावा कोई काम नहीं कर रहा है, ओके. सो दिस इज वॉट आर द ड्रॉबैक्स ऑफ इट.
Okay, so just so do you, I mean, are you with this? What I have explained, आपको समझ गया जो भी है वो ओके. तो जस्ट लेट टेक एन एग्जाम्पल. जब भी हम लोग बात करते हैं कि ट्रस्ट ट्रस्ट तो सबसे बड़ा ट्रस्ट कौन सा होता है? विच इज द बिगेस्ट ट्रस्ट? ट्रस्ट इन या एंड ट्रस्ट इन यूनिवर्सल पावर. यस एग्जैक्टली सर, करेक्ट, एब्सोल्युटली. ओके, ट्रस्ट इन सम यूनिवर्सल पावर. बिकॉज हमेशा ऐसा नहीं होने वाला कि एज अ ह्यूमन बींग हम लोग हमेशा हर कुछ सॉल्व कर पाए. कोई कोई चीज़ अपने हद से बाहर हो जाती है. तभी हम लोग क्या करते हैं, ट्रस्ट हुम वी ट्रस्ट इज गॉड और यूनिवर्सल पावर. कि मेरे ऊपर जो पावर है, आई ट्रस्ट यू नाउ कम्प्लीटली, तो आपको जो करना है वो देख लीजिए. मैनी टाइम्स वी गो थ्रू दिस डिफिकल्ट सिचुएशन. हर एक लाइफ में वो आता है पार्ट वेर वी अपने अपने आप को लगता है कि नहीं, ये समथिंग इज नॉट हैपनिंग विथ मी, मतलब मैं इसके आगे नहीं कर पाऊंगा. सो देन वी स्टार्ट ट्रस्टिंग गॉड. Isn't it? So he is the one or the universal power. If not God, some people say that think that God is not there or some whatever it is. But then universal power do exist. Yeah. So usme hum log agar believe karte, so we have to trust that power. And that trusting hamare wo moment pe aati hai jab hum log ko sabse zyada depression mein hote hai ya hum log sabse zyada strong situation mein phans jate hai. Yeah. So then that time that trust factor comes into picture. तो जस्ट टेक इन टू कंसिडरेशन, आई जस्ट नरेट यू अर स्टोरी. ओके, ए वन वॉट हैपन्स इज, एक बूढ़ी औरत होती है एंड शी इज़ अ पुअर लेडी. उसके पास खाने पीने का कोई सामान नहीं होता है. उसकी फैमिली होती है बट शी इज़ नॉट एबल टू गिव देम डेली फूड ऑल्सो. ओके, तो दर दर भटकती रहती है वो. एंड वॉट हैपन्स इज, भटकते भटकते कोई उसको ज़्यादा पैसा नहीं देता उस दिन. एक दिन जो रहता है उसको कोई ज़्यादा हेल्प नहीं करता है, कोई ज़्यादा पैसे नहीं देता है. शी कीप्स ऑन वॉकिंग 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 एंड देन एक आदमी उसको देखता है जो फूड स्टॉल का मालिक होता है. ओके, ही हैज़ अ फूड फूड बाजार जैसा एक ये होता है, उसका शॉपी होता है एंड ही इज़ अ ओनर ऑफ दैट शॉपी. सो ऑब्वियसली वो देखता है और वो मुँह बनाने लगता है कि ये क्या आ गई, ये बूढ़ी औरत कुछ मांगने लग जाएगी. सो ही जस्ट गिव्स हर अ बैड एक्सप्रेशन. ओके, उसको बुरा लगता है बट शी डजंट से एनीथिंग ऑब्वियसली. तो वो चलने लगती है. लेकिन एक आदमी जो बाय करने आया होता है, तो वॉट ही सेज इज, आपने ये स्टोरी शायद सुनी भी होगी क्योंकि ये स्टोरी इज पासिंग ऑन व्हाट्सएप, बट आई लाइक दिस स्टोरी. ओके, सो वो आदमी क्या करता है, वो बूढ़ी औरत को बुलाता है. ही वॉन्ट्स टू हेल्प हर, कि जितना चाहिए उतना ले ले, चाहिए तो ले ले, यू कैन हेल्प आई मीन एट दिस टाइम. तो वो जो मालिक होता है वो बोलता है कि नहीं नहीं मैं क्यों, आप हेल्प कर रहे हो, ऐसा कुछ फ़ायदा नहीं होता है. ओके, तो वॉट ही सेज, ओके ठीक है, एक काम करते हैं, इसको जितना सामान चाहिए वो तो देख लेते हैं कितना सामान चाहिए, डू यू हैव अ लिस्ट ऑफ इट? तो वो बोलती है हाँ मेरे पास लिस्ट तो है. तो बोला ठीक है, ये ठीक है. उसको लगता है ठीक है, वो आदमी को सुन के वो ओनर होता है वो भी बोलने लगता है ओके ओके फाइन, अगर आप बोल ही रहे हो तो हम लोग देख लेते हैं. वो लिस्ट तू इस तरह तुम्हें डाल दे, जितना भी सामान हो जाएगा मैं दे दूंगा तुझे. ठीक है, तो वॉट शी डज इट, शी राइट समथिंग. वो अपनी चिट निकालती है, उस पर कुछ लिख देती है एंड शी कीप्स इट इन, जो वजन काटा होता है उसमें रख देती है वो. तो वो बोलता है ठीक है, इसमें जितना भर रहा है वो दे दे, ये वजन का जितना हो रहा है. एंड वॉट हैपन्स इज, थोड़ा थोड़ा करके डालना लगता है लेकिन वो बैलेंस नहीं होता है. इट डजेंट बैलेंस. इसमें डालते रहते हैं थोड़ा सामान, ये वो लेकिन बैलेंस नहीं होता है वो टाइम पे. आफ्टर दैट टाइम एक टाइम आ जाता है जब भी बैलेंस हो जाता है, तो वो जो ओनर होता है वो खुद आश्चर्य में पड़ जाता है, इतना सामान कैसे आ गया है इस केस में. तो वो बोलता है नहीं नहीं ऐसा कुछ तो गड़बड़ किया है तूने. तो लेकिन वो जो इंसान होता है जो हेल्प करना चाहता है, बोलता है अभी देखो तुमने तो बोला था दैट यू विल हेल्प, तो अभी आपको हेल्प करना पड़ेगा. ही सेज ओके, सो ही पुट्स अप एंड गिव्स हर दैट. सो आफ्टर शी, वो लेडी ले लेती है और चली जाती है वो आगे. तो वो सोचता है ये चिट में लिखा क्या है, एटलीस्ट नहीं इतना क्या लिखा है. तो वो उठाता है और चिट देखने लगता है कि क्या लिस्ट है, ये क्या लिस्ट है. तो लिस्ट तो लिखी होती है, ये चाहिए वो चाहिए गेहूँ चाहिए जो भी लिखा है एक्सपायर्स है, बट एंड में लिखा रहता है कि गॉड आई ट्रस्ट यू एंड आई बिलीव दैट यू विल गिव मी द फूड विच इज रिक्वायर्ड फॉर माई फैमिली. ओके, सो वॉट इज द पावर ऑफ दैट ट्रस्ट, कि वो चेक करता है कि क्यों ऐसा हुआ. एंड वॉट ही फाइंड्स दैट कि वो टाइम पे कुछ फ्लक्चुएशन हो गया था एंड बिकॉज ऑफ दैट द बैलेंस वॉज नॉट शोइंग प्रॉपर वेट्स. But whatever the result, the scientific reason is, but the poor lady gets the food and she goes away, which is required for our family. Okay? So what is the amount of trust you have in any belief will give you the results.
द स्टोरी जस्ट सेज दैट. अगर मुझे 100% विश्वास है कि मेरा बिलीफ स्ट्रांग है, ऑटोमेटिकली अगर मेरा 100% बिलीफ है तो वो कहीं ना कहीं से वो बिलीफ ट्रू होगा. ओके, व्हाई आर सम प्रेयर्स आंसर्ड एंड अदर्स आर नॉट? बिकॉज व्हेन यू स्टार्ट बिलीविंग कंप्लीटली इनटू दैट यूनिवर्सल पावर और इनटू योर दैट विश विच यू आर आस्किंग फॉर, इफ दैट हैज एन 100% कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स योर इमोशंस एंड योर वॉट वी कॉल मेंटल स्टेट, देन ऑटोमेटिकली दो प्रेयर्स विल बी आंसर्ड. Okay, so this is what is called also a universe attracts, jo hum log attraction, law of attraction bolte in NLP. So it is called law of attraction, where you will attract those things towards you, but you have to have that 100% belief in that particular statement. Okay, so that is what will decide your belief of your pattern and also your results, what you are going to get out of that belief. Okay. So now taking it further, so do you believe that how my health would be better, going better? Okay, if you believe, if you start believing, agar kisi doctor ne bhi aapko bataya hai ki aapke ye theek hone ke liye 6 mahine jayenge, but if you believe ki it will start improving from today, it will start improving from today, obviously it will improve. बट अब अगर आप सोचोगे ये क्या डॉक्टर है, ये क्या दे रहा है मेडिसिंस, मैं तो खा रहा हूँ लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, इफ योर बिलीफ इज दैट, एग्जैक्टली, ओके, सो यू विल नॉट गेट इनटू योर हेल्थ सेट एनी टाइम, बिकॉज योर बिलीफ इज सच अ थिंग विच विल ऑटोमेटिकली आपके एक्शन में झलकेगा. वो प्लासिबो इज सम काइंड ऑफ दैट, बट प्लासिबो, यस, बट देयर द पर्सन, द रिजल्ट और द बिलीफ इज 100%. It means word spoken or their frequency, their emphasis, their type, that will become beliefs. Yeah. Because we are speaking lot of word normally. Yes. They don't convert in the belief. But also the emotion matter. Matters. Emotion also matters. It is not only words. Dense and deeply word and yes. Because for example, agar main koi word, word, lekin wo word ka bhi impact hoga, but not to an extent. Okay. So, but emotions अगर आप उसमें डालोगे तो emotion and plus words will always form your belief and it will give you the results. But that time we can't recognize and acknowledge which kind of belief we are. Exactly, तो वो समझने के लिए, yes, वो समझने के लिए हमको हमारे तरफ देखना पड़ेगा. We have to understand ourselves कि जो अपना trust क्या है. So once today if you now at least know कि ऐसा सब होता है, so you can think. That should be reasonable. That should be. If our belief is unreasonable, it won't happen at all. Unreasonable मतलब मैं समझी नहीं सर. Unreasonable means if it is beyond natural capacity. नहीं नहीं. Bad or नहीं नहीं, बोथ विल स्टोर, वही मेरा नेक्स्ट टॉपिक, आई विल जस्ट कम टू द नेक्स्ट टॉपिक एज इट इज नाउ चालू हो गया. सो बिलीफ, यस, सो ये बिलीफ जो होते हैं वो इंसान को, मतलब जो ह्यूमन बींग को पावर दिया हुआ है गॉड ने, इट विल नॉट डिफरेंशिएट कि मेरा गुड बिलीफ क्या है, मेरा बैड बिलीफ क्या है. ओके, सो वॉट वी से इज गुड. गुड किसको बोलते हैं हम लोग, कि ये गुड बिलीफ है एंड वॉट इज बैड बिलीफ, आपको क्या लगता है, वॉट, वेन वी कॉल इट एज अ गुड एंड वेन वी कॉल एज अ बैड? ओके, बट एग्जैक्टली, बट एक रहता है ना कि जैसे फॉर एग्जाम्पल आप बोलोगे, हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली सर, यस, सो गुड मतलब क्या है कि इट इज बेनिफिशियल फॉर मी माय बॉडी एंड प्लस इट इज नॉट हार्मिंग अदर्स. ओके, इट इज बेनिफिशियल फॉर अदर्स ऑल्सो, दैट कम्स अंडर कैटेगरी ऑफ गुड. गुड, करेक्ट सर. एंड वॉट इज बैड इज इट माइट बी गुड फॉर मी बट इट नॉट बी नेसेसरीली गुड फॉर माई हेल्थ. ओके, एंड इट इज ऑब्वियसली नॉट बेनिफिशियल फॉर अदर्स, इट इज डिस्ट्रक्शन फॉर अदर्स, so that comes under the category of bad. So why I say that it is not good for bad for my body, because as a human being I always myself, abhi to ek video bhi chalu hai WhatsApp pe, aapne dekha rahega, to that one scientist has spoken about it, ki the cell which are inside of our body, my body, your body, any body, always attracts love and wants love. Okay, they wants love, liking, jo bhi hamari human, jo yeah, hum log human, as a human, whatever our conditions are or their basic needs are, okay, love, then affection, okay, respect. So ye hamari har ek ki cell chahti hai, but if I'm behaving opposite to that cell, automatically mera health impact hoga.
ओके. सो दैट इज व्हाट इज कम्स अंडर बैड बिलीफ, कि मेरा कॉन्शियसनेस बोल रहा है कि इसको फंसा के ये पैसे ले ले. ठीक है, मेरा कॉन्शियस बोल रहा है ये पैसे ले ले सो दैट आई कैन बिकम रिच. मैं वो पैसे ले लेता हूँ, बट व्हाट माई इनर सेल्फ इज सेइंग, ये तूने गलत कर दिया. ओके, सो समवेयर ऑब्वियसली अवर बॉडी एंड अवर सेल्फ स्पीक एंड दे एग्जिबिट एक्शंस एज वेल. यस यस. सो तो वो मेरे लिए बैड बिलीफ हो जाएगा. दो आई थिंक कि मेरा कॉशियसली मेरा माइंड बोलता है कि मैं तो अमीर बन गया उससे, बट वो टाइम पे आप इट इज अ टेम्पररी इफेक्ट व्हाट वी कॉल. ओके, एंड देन दैट बिकम्स हार्मफुल फॉर अदर्स. तो मैंने दूसरे को तो हार्म कर दिया, सो ऑटोमेटिकली दैट बिकम्स अ बैड बिलीफ. ओके, सो दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज गुड बिलीफ एंड बैड बिलीफ. और लास्ट टाइम जैसे सर ने बताया था, इट इज अ लॉ ऑफ फार्मिंग, जैसे वो एक्सप्लेन किया था. या सो इफ यू इफ आई सो के मैं अगर बोलते ना अफीम, अफीम के दाने अगर मैंने बोए तो अफीम ही आने वाला है. आई कैन नॉट एक्सपेक्ट कि उससे कुछ कोई फल आ जाएगा या कोई अच्छे अच्छे अमरुद आ जाएगा. इज़न्ट इट, मंत्र बोल रहे हैं कुछ भी कर ले सेम वो ही आएगा. यस, विद कंपाउंडिंग इंटरेस्ट. यस यस. तो वैसे ही वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी आपके लिए बिलीफ के ऊपर काम करेगा. जैसे वो लॉ ऑफ फार्मिंग है कि आपने अगर जो दाने बोए हैं वही आपको रिटर्न मिलने वाले हैं, तो आप अपने बिलीफ को क्या बोल रहे हो, व्हाट आर यू ट्रस्टिंग, व्हाट आर यू बिलीविंग टू फॉर्म योर बिलीफ, वही आपके एक्शंस में आने वाला है. ओके, एंड दैट ओनली यू आर गोइंग टू अट्रैक्ट एज वेल. सो दैट इज नथिंग बट लॉ ऑफ अट्रैक्शन. मैं जो सोचूंगा वही मैं मेरी तरफ अट्रैक्ट करने वाला हूँ. मैं अगर बोलूंगा कि सारे लोग अच्छे हैं, हर एक इंसान के कुछ अच्छी खामियां हैं, तो वो ऑब्वियसली मेरे लाइफ में अच्छे लोग आएंगे. कहीं ना कहीं से मुझे मदद मिल जाएगी वो टाइम पे. एंड ऑल्सो आई एम सोइंग द सीड्स. मतलब अगर किसी मुझे लगता है कि वो इंसान को मदद करनी चाहिए, तो मैं सोचती नहीं हूँ कि मुझे क्यों मदद करनी चाहिए. आई विल गो एंड हेल्प दैट पर्सन. सो ऑब्वियसली मैंने एक सीड वो कर दिया उधर. ओके, तो नेक्स्ट टाइम ऑटोमेटिकली जब भी मुझे जरूरत पड़ेगी, कहीं ना कहीं से फ्रॉम दैट यूनिवर्स समबडी इज गोइंग टू हेल्प मी आउट, दैट इज फॉर श्योर. तो वो मुझे नहीं पता चलेगा कि कहाँ से आने वाला है वो इंसान. और दैट रियली हैपन्स, लेट मी टेल यू. मतलब वो एक एक्सपीरियंस है जो हर एक ने लिया रहता है, बट वी हैव नेवर सॉ फ्रॉम दैट प्रोस्पेक्टिव. तो अभी अपने को वो तरफ देखना पड़ेगा. वी हैव टू नाउ सी इन टू दैट कि अपने बिलीव्स कैसे बने हुए हैं हर एक बारे में. लाइक फॉर एग्जाम्पल, हेल्थ के बारे में मेरे बिलीफ क्या है, खुद के हेल्थ के बारे में. ओके, मेरे वेल्थ के बारे में मेरे बिलीव्स क्या है अभी तक के. मेरे माइंड, जो मेरा माइंड में जो रोज मैं उसको सो कर रहा हूँ सीड्स को, व्हाट एम आई सोइंग. एम आई लिसनिंग टू ओनली निगेटिव्स और एम आई लिसनिंग टू ओनली पॉजिटिव्स. तो ये हम लोग जो अभी देखना चालू करेंगे. एंड सोल इज समथिंग ऑब्वियसली विच इज बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ माइंड एंड एवरीथिंग. सो उसके अंडरस्टैंड करने के लिए पहले अपने को ये तीन चीज़ों के ऊपर जाना पड़ेगा. यस, सो दिस इज व्हाट बिलीव्स डज. ओके, नाउ obviously this beliefs gives us, मैंने जैसे बताया कि आप जब भी एक सिचुएशन आएगा वो उसको कैसे रिएक्ट करोगे विल ट्रूली इज डिपेंडिंग ऑन योर ट्रस्ट एंड योर बिलीफ फैक्टर. या एंड ओके, एवरीथिंग इज डूएबल. अगर मैं बोलूँ कि एवरीथिंग इज डूएबल, अभी जैसे मैंने बताया कि आपको गुड बिलीव्स क्या है और बैड बिलीव्स क्या है, तो अगर मैं मेरे बिलीव्स को गुड इसमें रखूँ, सो ऑब्वियसली मेरे सो कौन से सीड्स हो रहे हैं, गुड सीड्स. So obviously my life would be good. Okay, good in the sense कि मैं जो सोच रही हूँ, मेरे को जो हिसाब से चाहिए, मेरे beliefs जो है उस हिसाब से मेरे को law of attraction results देने वाला है. Yes, true, understand? Okay. Now going to the next. Okay. So can we do a small activity here? एक छोटी सी activity कर लेते हैं. Okay. So what I want you to do is relax your body. Okay. Take a deep breath. ठीक है, डीप ब्रेथ. आपके हाथ ओपन रखिए. एक हाथ, राइट हैंड जो है वो आपका ऐसे अपवर्ड्स रहेगा और लेफ्ट हैंड जो है वो उल्टा रहेगा. ओके, लेफ्ट हैंड उल्टा. ओके, एंड मैं चाहती हूँ कि डोंट गिव एनी सपोर्ट, थोड़ा ऊपर रखिए हाथों को, ऊपर आपके सामने ऐसे. हाँ, सामने. या यस यस, परफेक्ट. आप थोड़ा ऊपर कर लीजिए. यस, ओके, इज इट करेक्ट? आप सर यू कैन जस्ट, हाँ, थोड़ा बड़ा, मतलब बी कम्फर्टेबल. या बी कम्फर्टेबल. ओके, so now just take a deep breath and relax your body. Take a deep breath and relax your body. And now just listen to the instructions what I am giving. Just imagine that in your right hand
there is a dictionary. Just close your eyes. Close your eyes and try to listen to my instruction and understand the instruction. In your right hand, I have kept a dictionary of 10 kgs. And because of 10 kgs, your hand is taking the weight of 10 kg. It is going down, down, down. It is feeling the pressure of that 10 kg. It is feeling the pressure of that 10 kg. Now I have kept one more dictionary on that. And the 20 kg weight ho gaya aapke haath pe. Your hand is having a weight of 20 kg. Right hand pe 20 kg ka weight ho gaya hai. Aapka haath niche, niche, niche khich raha hai. Because wo weight bahut zyada ho raha hai. 20 kg, imagine. Vajan ho gaya hai. Two dictionaries I have kept. Now on the left hand, I have tied a balloon. An air balloon which is taking you up. Up. Aapke haath ko upar leke ja raha hai wo. बलून आपके हाथ को पूरा ऊपर लेके जा रहा है और एक बलून मैंने बांध दिया है लेफ्ट हैंड में आपके बलून है एंड वो हाथ ऊपर जा रहा है इट ऊपर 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 जा रहा है इट इज गोइंग अप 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 नाउ स्लोली ओपन योर आईज एंड लुक एट द हैंड्स ओके आर यू फीलिंग द डिफरेंस स्लोली यू कैन ओपन योर आईज सो दिस इज द वे अवर माइंड रिएक्ट्स ओके This is the way our mind relax. Itna 2 minute mein bhi apna mind, there is no dictionary. Correct? There is no balloon. But what does our mind say? Toh jitna aapne trust kiya mujhe, utna aapko difference dikhai diya. Ki sach mein mere haath mein weight hai. If I trusted that yes, I have a dictionary in my hand, automatically, dekha aapne, ki aapka haath upar niche aa gaya tha. Yes? You are as well, sir. Yeah? ठीक है आपका थोड़ा ही गया था सो इट इट डजेंट मैटर बट वट हैपन्स इज हाउ मच यू ट्रस्ट ऑन द थिंग जैसे आपने अगर ट्रस्ट किया कि मेरे हाथ में ये डिक्शनरी है तो वो आपका माइंड आपको वैसे ही एक्शन देगा इवन दो द डिक्शनरी वॉज नॉट देयर योर हैंड वेंट डाउन इवन दो द बलून्स वेयर नॉट देयर योर हैंड अप वेंट अप या सो दिस इज अ डेमो विच आई वॉन्टेड टू शो यू कि हाउ मच The belief factor and the trust factor impacts our body. So you have to be, yeah, yeah, obviously, body as well as life. Because body, आपको हर time actions देगी. Your mind will give you the reactions what you are doing to any situation. So you have to understand कि मेरा trust, मेरा belief हर किसी के बारे में. या फिर कभी कभी क्या होता है हम लोग एक इंसान के बारे में भी एक belief समझ लेते हैं कि उसने मुझे ऐसा बताया वो इंसान के बारे में तो ये ऐसा ही होने वाला है. बट आई हैव यू एक्सपीरियंस अगर आपके एक्सपीरियंस के बाद अगर आप कोई जस्टिफिकेशन या कोई जजमेंट बनाते हो वो इंसान के बारे में तो अलग बात होती है बट डिपेंडिंग ऑन सम अदर पर्सन इज सेइंग कि उसने ऐसा किया है तो वो वैसा ही है सो डोंट बी जजमेंटल एट दैट टाइम यस ओके यस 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 ओके सो ये अजम्पशंस कि कैसा है उसके बजाय आप अपने ट्रस्ट फैक्टर को अपने बिलीव फैक्टर को अपने को देखना बहुत ज़रूरी है ओके सो नाउ वंस यू स्टार्ट रियलाइजिंग ये बिलीव क्या है एंड व्हाट सेकेंडली व्हाट दिस बिलीव डज टू अस इज दैट इट इज़ पास टू जनरेशंस कैसे पास होते हैं जनरेशंस को जैसे मैंने बताया कि आपके बच्चों को या बोलोगे आप बारिश में भीगोगे ज़्यादा आइसक्रीम खाओगे सर्दी हो जाएगी ये हो जाएगा वो तो आप क्या करते हो अपने बिलीव्स ही जैसे हम सोचते हैं कि मेरे वैल्यूज़ जाने चाहिए ओके सो सेम वे योर बिलीव्स ऑल्सो यू आर पासिंग इट ऑन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सो इट इज़ वॉट इज जनरेशन इज नथिंग बट जनरेटेड थ्रू एक्शन या सो इट इज़ पासिंग थ्रू योर एक्शंस टू योर नेक्स्ट जनरेशन इट इज़ कॉजिंग अ जनरेशन ऑफ द series or generation of those beliefs or generation of values whatever it is it generates through your actions to your generations yeah because no child will listen to you what you are saying what he will do is what is in your action isn't it aap jo karte ho wahi wo karega he will follow you but he will not listen to you aap bologe aap agar ab mere bachche ko bolte bahar mat ja lekin aap ja rahe ho तो वो सुनेगा क्या यस सो इट इज थ्रू एक्शंस यू आर आस्किंग दैट पर्सन टू डू एनीथिंग
तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट योर बिलीव्स, क्योंकि यही बिलीव्स जनरेशन में पास होते हैं. और कभी कभी हम देखते भी है कि कोई कोई जनरेशन बहुत पैसे वाले होते हैं, थ्रू जनरेशन दे आर पासिंग दो स्ट्रॉन्ग बिलीव फॉर वेल्थ सेट और वेल्थ मैटर. ओके, इसी के लिए वो जनरेशन काफ़ी स्ट्रांग होते हैं वेल्थ के मामले में. ओके, सम पीपल यू विल फाइंड कि थ्रू जनरेशन दे आर वेरी फिट, क्योंकि वो जनरेशन वैसे उन्होंने पास किया है, वो बिलीव जो उन्होंने रखा है वो जनरेशन को पास होते गया है कि नहीं अपने अपने फैमिली में हर कोई फिट ही होने वाला है. यस हम लोग देखते हैं कोई कोई जनरेशन ऐसे होते हैं, कोई कोई पीढ़ियाँ हम लोग बोलते हैं ना इसकी सातों की सातों पीढ़ियाँ एकदम फैंटास्टिकली स्ट्रांग है. क्यों ऐसा होता है? बिकॉज द बिलीफ उन्होंने जो उनके दिमाग में डाला हुआ है दैट इज़ वेरी स्ट्रांग अबाउट हेल्थ. इट इज़ सेम अबाउट वेल्थ ऑल्सो. ओके, सो दिस इज़ वॉट इज इम्पॉर्टेंट एंड वी आर पासिंग इट टू जनरेशन, सो वी हैव टू बी रियली केयरफुल अबाउट इट. ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कैन वी चेंज दोज बिलीफ? ऑब्वियसली येस, ऑब्वियसली येस, बट उसके लिए यू हैव टू गिव समथिंग. अगर कुछ पाना है तो कुछ देना पड़ता है. खोना तो नहीं पड़ेगा, मैं खोना नहीं बोलूँगी बिकॉज आई नो हाउ मच वर्ड्स मैटर नाउ. सो मैं बोलूँगी कुछ आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको एफर्ट्स डालने पड़ेंगे उसके लिए. ओके, उनसे भी ज़्यादा तो यस यस यस, बिकॉज वो पैटर्न बन गया है, वो आपके एक्शन में दिखाई दे रहा है. हाँ, तो आपको वो एक पौधा, आपको एक पौधा अगर बड़ा हो गया तो बड़ा होने के बाद आपको अगर कोई अच्छा पौधा लगाना है तो एक तो नेक्स्ट पौधा एक बड़ा वाला लगाइए और उसको केयर लीजिए, या फिर वो पौधों को काट दीजिए एंड उसमें फिर दूसरा सीड बोइए. ओके, दो ही ऑप्शन है उसमें. सो वॉट एवर, बट उसके लिए एफर्ट लगेंगे, इजंट इट? एफर्ट लगने वाले, ऐसे नहीं कि आपने बोल दिया और कल हो गया. कोई भी लॉ ऑफ फार्मिंग ऐसे नहीं होगा कि आपने आज सीड बो दिया और कल मेरे को झाड़ आ गया, फल मिल गया कल. इतना इजी नहीं होता है. ओके, बट यस इट इज़ पॉसिबल. अगर आप अपने जनरेशन को, या फिर नॉट ओनली योर जनरेशन, अगर अपने लाइफ को भी अभी आप चेंज करना चाहते हो विथ रिस्पेक्ट टू एनीथिंग, हेल्थ सेट, वेल्थ सेट, माइंड सेट, वॉट एवर इट इज़, आपको अगर आइडेंटिफाई किया कि ये मेरा बिलीफ थोड़ा रॉन्ग है, या दैट बिलीफ इज़ समथिंग बैड विच इज़ नॉट using useful to me also and not useful to others also, that then you can change your belief. Wo belief change ho sakta hai. Yeah, so what are the ways the belief can be changed now? Okay, there are some ways. Obviously is which we think ki hum log programming jo bolte hain, NLP mein bolo ya koi bhi programming, to yes, ha, sorry, yes, affirmations, yeah, affirmations which we called, yeah, affirmations is one of the type. उसके बाद NLP में भी काफ़ी सारे टेक्निक्स हैं. सो ये टेक्निक्स हमें लर्न करनी पड़ेंगी एंड हमें वो यूज़ करनी पड़ेंगी. या सो यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, बिकॉज नथिंग इज़ मोर देन एक्शन. ये सब एक्शन में ही है, एक्शन का ही खेल है, बराबर. तो आपको अफर्मेशंस बोलनी पड़ेंगी, आपको वो इमोशंस के साथ बोलनी पड़ेंगी. इट इज़ नॉट ओनली एज आई टोल्ड यू कि बिलीफ ऐसे नहीं बनता है, या फिर 100% आपका प्रेयर ये नहीं हो जाता है. यू हैव टू टेक इट विथ 100% इमोशन. यू हैव टू से इट सो दैट योर ब्लेसिंग्स और योर विशेस कम ट्रू. यस, सो 100% फर्स्ट इज प्रोग्रामिंग. तो अपने लिए आपको थोड़ा बहुत कॉस्ट जो बोलते हैं हम लोग वो देना पड़ेगा, थोड़ा बहुत टाइम एफर्ट देना पड़ेगा टू चेंज योर बिलीफ. तो अपने लिए सेल्फ चेंज के लिए हम लोग काफ़ी कम है एक्चुअली, आई थिंक. मतलब हम लोग अपनी तरफ कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं. बट आर यू अंडरस्टैंडिंग कि उसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है? सिर्फ अपने लाइफ पे नहीं, सिर्फ अपने ही लाइफ पे नहीं हो रहा है, जनरेशन को भी हो रहा है. क्योंकि जब तक मैं नहीं समझूंगा कि क्या गलत है या कैसे उसको सुधारा जा सकता है, हाउ कैन आई टीच माई चाइल्ड, इजेंट इट? और हाउ कैन आई टीच माई फैमिली मेम्बर्स टू बी इन टू दैट, इजेंट इट? सो यू हैव टू अंडरस्टैंड. सो फर्स्ट इज़ कि अपने आप पे भी थोड़ा ध्यान दीजिए, अपने आप के लिए भी थोड़ा एक्सपेंस कीजिए एंड ट्राई टू लर्न, बिकॉज इट इज़ गोइंग टू गिव यू एन इम्पैक्ट ऑफ लाइफ टाइम, इजेंट इट? एक लाइफ टाइम के लिए. इवन हमारे सर बोलते भी है कि अगर आप कुछ अच्छा सीखोगे तो वो आपके दो पीढ़ी तक पास ऑन होता है. इफ़ यू लर्न समथिंग गुड, वो आपके दो पीढ़ी तक ऑटोमेटिकली पास हो जाता है. हाउ? थ्रू अवर एक्शंस एंड थ्रू इट इज़ पास टू माई जनरेशन. तो ऑटोमेटिकली उसमें भी मैंने बिलीफ डाल दिया. बुरा तो 10 पीढ़ी तक होता है. एग्जैक्टली. नहीं नहीं, बोलते हैं, बोलता भी है. क्योंकि क्या होता है, बुरा पैटर्न भी तो उतना ही है ना. जैसे हम लोगों ने सीखा कि गुड और बैड में कोई डिफरेंस नहीं करता है, तो अगर मैंने बैड बोल दिया तो ऐसे कोई कितनी सारी पीढ़ियां है कि जो बुरी, पुअर पुअर पुअर, एवरीबडी इज पुअर इन द फैमिली.
Nobody has come up because nobody has done that effort, took that effort to and come out of that belief. Semi-disease, illness, yeah. Illness. Yeah, yeah. Even diabetes. Diabetes for that matter, isn't it? Hereditary. Bolte usko. Hereditary bolte usko. But hereditary matlab kya hai? Uska belief. Belief. Okay? Agar wo fit rahega wo insaan, usko nahi hoga diabetes. But he has to take that effort. He has to believe ke mujhe nahi hone wala hai. He has to believe 100%. Yeah? So nothing as such, jaise hum log bolte hai, wo change ho sakta hai. God ne hum log ko itna power diya hua hai ki we can change that pattern. It is, we have formed that pattern. Okay? So wo change bhi ho sakta hai. But we have to work on ourselves. Self-awareness. Self-work. Hum log ko effect bhi dalna padega, efforts bhi dalna padega. We have to also give time for ourselves. Ye sab dena padega. But uska impact aap dekhoge aur uska impact bahut beautiful hota hai. Yeah, let me tell you that. So second is also meditation. Jo hum log bolte hai, but uska exact formula meditation ka aapko samajhna padega. Meditation is only not saying any mantra or not doing something. Meditation is looking inside and having an understanding about ourselves. ओके लिसनिंग जो मैं बोल रही हूँ ना आपको इमोशन के साथ वो इमोशंस क्या अपने बॉडी के अंदर पैदा करते हैं व्हाट वेव्स इट पासेस दैट यू हैव टू एनालाइज दैट इज समथिंग कॉल्ड एज मेडिटेशन ओके सो वी हैव टू अंडरस्टैंड द क्लियर फंडा ऑफ मेडिटेशन मेडिटेशन के थ्रू भी आप अपने बिलीफ रिपेयर कर पाओगे या चेंज कर पाओगे यस नेक्स्ट इज ऑल्सो वी हैव टू से अफर्मेशन वी सर ऑल्सो टेल सो सेड बट अफर्मेशंस जैसे मैंने बोला अफर्मेशंस इज नॉट ओनली सेइंग समथिंग इट इज बिलीविंग एंड सेइंग इट विथ इमोशंस या सेइंग इट विथ दैट इमोशन कि ये मुझ में आ गया है दैट आई एम फिट सो अगर मैं फिट हूँ वॉट विल बी माई एक्शन मैं कैसे खड़ी रहने वाली हूँ वो टाइम पे विल आई स्टैंड दिस वे अगर मैं फिट हूँ ओके या विल आई स्टैंड दिस वे आई एम फिट एग्जाम्पल समझ में आ रहा है आपको सो ओनली दैट एफर्मेशन सेइंग दोज एफर्मेशंस विल नॉट डू विल नॉट वर्क इट इज दैट यू हैव टू बिलीव और वंस आपने बिलीव कर लिया ऑटोमेटिकली आपके एक्शन में आना ही चाहिए इट विल कम इनटू एक्शन और जब भी डेली प्रोसेस करोगे तो वो आने ही वाला है इट इज नॉट वन गो शॉट कि आज मैंने बोल दिया कल वो होगा नहीं बट इट विल श्योरली हैपन जैसे हम लोग एक पौधे को बड़ा होने के लिए टाइम देते हैं यू हैव टू गिव द टाइम बट श्योरली वो पौधा बड़ा होता है और फल देता है इजंट इट अगर कोई पेड़ है आपने लगाया फल वाला तो फल देने ही वाला है वो ऐसा है कि सिर्फ फूल देगा ऐसा होने वाला है क्या सिर्फ फूल देके ऐसे तो नहीं होगा ना फल देने वाला है अगर फल वाला कोई पौधा लगाए तो वो फल देने ही वाला है दैट इज 100% श्योर ओके एंड आई वुड लाइक टू जस्ट नरेट वन मैसेज लाइक मैसेज मतलब एक पैराग्राफ है इट इज नॉट ओनली इम्पॉर्टेंट टू नो द नॉलेज ओके बिकॉज इट डज नॉट गिव अस द पावर टू रेक्टिफाई द नॉलेज ओनली टेकिंग नॉलेज देर आर मेनी पीपल हु हैव लॉट ऑफ नॉलेज बट इट डज नॉट गिव देम द पावर टू चेंज टू रेक्टिफाई द थिंग्स लाइक अगर मेरी बिलीफ रॉन्ग पड़ी हुई है कोई हेल्थ के बारे में कि तो वो मैंने सिर्फ नॉलेज लेके होगा क्या रेक्टिफाई नो इजंट इट What is wrong is truly depends on our belief and our will. So, if अगर मेरे belief है कि वो wrong है और मैं उसको rectify कर पाऊँगा, then automatically it will. Yeah? And only practicing the knowledge will give you that power. So, you have to practice that knowledge. Whatever knowledge or whatever affirmations what you are saying, whatever knowledge, it can be any kind of knowledge which you like or which you trust rather. ओके सो नथिंग बट ट्रस्ट फैक्टर ही डॉक्टर के पास भी ट्रस्ट फैक्टर ही है फैमिली डॉक्टर के पास ही क्यों जाते हैं वाई वी कॉल हिम एज अ फैमिली डॉक्टर ओनली बिकॉज ऑफ इजंट इट कोई एक्स वाई जेड अगर वो डॉक्टर नहीं किसी दूसरे आपको डॉक्टर ने बोल दिया अरे आपको तो ये है ही नहीं क्या बोलता है मेरे फैमिली डॉक्टर ने मुझे बोला हुआ है मुझे तो है ही ये डिसीज है क्या है ना सो वेयर इट कम्स फ्रॉम इज ओके बट Don't go under bad or wrong beliefs. Okay? Don't trust wrong things. That is what I want to bring to your notice. Understand what is it is not always true ki meko 60-65 ke baad ye bimari hone hi wali hai. No. You can be fit and fine till the end, till the last day of your life. But you have to believe it. Put into your belief system
that yes, I am going to be fit and fine till the last day of my life, and you will be. Okay, then next is, so you have to practice knowledge. Okay, and what happens is that knowledge forms, that practicing becomes your habits, and that habit will become your fame. Okay, that is nothing but fulfilling your wishes, isn't it? Fame is nothing but fulfilling your wishes. So that habit will then generate your fame. So you have to practice that knowledge, not only have that knowledge. Yeah, then next is yes, this is one thing which I told, which we are never told about all these things. We never get exposed to such kind of things unless and until we go and read something about it. So get aware about yourself. Okay, and then invest in ourselves, which I told you. Then also we need to educate our kids about it. जैसे मैंने बताया कि उनके पास अगर knowledge ही नहीं है तो वो कहाँ से सीखेंगे. So we have to give knowledge also about. If you first experience it, give knowledge. Pass the good habits and good beliefs to your generation rather than passing a wrong one. Isn't it? आप पहले वो experience करो and then pass it and understand it. So meditation, which I told you is one of the it is, then it also applies to peace. Obviously, okay, manager से बताया कि अगर आपके, why I am asking you to boost your good beliefs, obviously where I am talking is a good belief here, okay? Boost your belief is boost your good beliefs so that they have form your habits, and then automatically it will give you fame. And nothing, that belief will automatically give you a better being. It will, I mean, turn your life into a very good, wonderful life, isn't it? Yeah? Are you with me on this? Belief behavior mein change hote hai, behavior character mein ho jata hai. Obviously, okay, sir, wo actions. Personality hai. हाँ वही तो, वो सब एक्शन से रिलेटेड है ना सर. हाँ वो एक्शंस में आपके दिखाई देने वाला है, वो एक्शंस में आपको, आप चाहे या ना चाहो वो दिखाई देने वाला है, आने ही वाला है वो. ओके, सो मेडिटेशन, देन या वन मोर इम्पोर्टेंट वन विच आई मिस्ड इज कलेक्टिंग मेमोरीज. ओके, व्हाट वी डू इज हम लोग बुरी मेमोरीज ही हमेशा याद रखते हैं. ओके, बट जो बिलीफ सिस्टम अगर हमें चेंज करनी है, कोई अगर पुअर की मेमोरी हमको चेंज करनी है तो हमको रिप्लेस किससे करना पड़ेगा, रिच वाले मेमोरी से. तो जब भी आपके पास पैसे आए थे वो मेमोरी को याद रखिए, जब भी आप किसी के साथ पैसे एंजॉय कर रहे हैं या वो मेमोरीज याद रखिए. ओके, एंड विजुअलाइज दोज मेमोरीज, कीप इन टू योर माइंड फ्रेम दोज मेमोरीज, एंड निकाल दीजिए वो मेमोरीज जहाँ पे आप हमेशा अपने आप को पुअर समझते थे. Okay, so collecting good memories is also one of the way where you can change your beliefs. Yeah, meditation, I told you one of it is meditation, and then also is once you start doing it, automatically you start trusting people, your relationship will be better. Obviously you will feel good, and obviously this feel good effect jo hum log roz practice karte, agar wo main wo state mein, agar main mere अच्छे स्टेट में हूँ हर टाइम, एक घंटा समझ, दिन के लिए स्टार्टिंग के लिए मैं एक घंटा हूँ वो स्टेट में, वेर आई एम फीलिंग वेरी नाइस, वेर आई एम फीलिंग वेरी ट्रस्ट वर्दी, वेर आई एम फीलिंग दैट आई कैन ट्रस्ट एक्स वाई जेड पीपल, अगर मैं एक घंटे से दो घंटा, दो घंटे से तीन घंटा ऐसे रोज वो इम्प्रूव करती रही, ऑब्वियसली मेरी लाइफ कैसे होने वाली है, इट इज़ गोइंग टू बी अ बेटर लाइफ, इजंट इट? बट उसके लिए आई हैव टू स्टार्ट समवेयर, आई हैव टू स्टार्ट विथ वन आवर, isn't it? कि मैं वन आवर वो स्टेट में मुझे रहना ही है, एंड ऑटोमेटिकली इफ यू स्टार्ट डूइंग दिस नो, ये आप, मैं जो भी आपको बोल रही हूँ सिचुएशन, वो ऑटोमेटिकली आप दो घंटे तक तो आराम से वो स्टेट में रहोगे सर. ओके, वाई यू फील गुड फ्रॉम आफ्टर गोइंग आउट फ्रॉम दिस सेशंस, दिस काइंड ऑफ सेशंस, वाई डू यू फील गुड? बिकॉज ऑब्वियसली यू हैव लर्न समथिंग वेरी नाइस, द वाइब्रेशंस आर वेरी नाइस. यस, सो द क्रिएट दोज काइंड ऑफ मेमोरीज एंड try to recognize and remember those memories instead of remembering the bad ones. Okay, so automatically you will learn how to be it. So I think that's it for you, I mean I have it for you today. I hope you will automatically believe that what is your belief will change, and you will automatically do good things and good beliefs in your mind so that you have a wonderful life ahead. Okay, so thank you very much. Thank you so much. As usual, it is always a good time to be here. Thank you.